सो हाई एवरी वन एंड वेलकम बैक. एज यू ऑल नो दैट लास्ट क्लास में हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर कंप्लीट कर चुके हैं, दैट इज एक्सक्रीशन एंड ऑस्मोरेगुलेशन, दैट इज एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स एंड देयर एलिमिनेशन. दिस इज द चैप्टर दैट वी हैव कंप्लीटेड. बहुत ही छोटू सा चैप्टर है, बट अगर हम इसका वेटेज देखें तो एक क्वेश्चन या फिर दो क्वेश्चन इससे पूछे जाते हैं और चैप्टर इज नॉट वेरी लेंथी, बहुत ही छोटा सा चैप्टर है. सो डेफिनेटली ह्यूमन फिजियोलॉजी के चैप्टर्स को तो हम सभी को इंपॉर्टेंट कंसीडर करते ही हैं, बट कंपैरेटिवली इसमें से थोड़े कम क्वेश्चन देखे जाते हैं. दैट मीन्स एक या फिर दो क्वेश्चन यहाँ से पूछते हैं. सो चैप्टर वी हैव कंप्लीटेड इन डिटेल. जो भी बच्चों ने कोई भी चैप्टर, किसी भी चैप्टर का कोई भी लेक्चर मिस किया है, सो प्लीज गो एंड वॉच द रिकॉर्डेड वीडियोज फर्स्ट एंड देन कम हियर, सो that you will be able to understand the PYQs. Otherwise, बच्चे cluelessly बैठे रहते हैं, passive listeners की तरह. They are just seeing कि अच्छा मैम question पढ़ रही है, बच्चे answers दे रहे हैं, ये answer है इसका. That we do not want. You have to understand everything. You have to know why this should be the answer. For that, you have to see the concepts. आप concepts देख के ही PYQs solve करेंगे, तभी आपको उसका फायदा मिलेगा. Okay. So PYQs from the year 2021 up to year 2010, we are going to solve from the chapter excretory product. And their elimination and first question आपके सामने है from the year 2021, इसी साल का question. And the question is alpha cells of erythropoietin hormone which stimulates RBC formation is produced by, कहाँ से produce होता है erythropoietin, very important question. Erythropoietin hormone, alpha cells of pancreas, cells of rostral adenohypophysis, then the cells of bone marrow या फिर juxtaglomerular cells of the kidney. These are the options and what should be the correct answer for this question. Let's see. Erythropoietin hormone की बात चल रही है यहाँ पर and I hope you all remember erythropoietin. Yes, as I can see lightning fast speed से already answers आ चुके हैं and सभी को ये बात याद है that your erythropoietin hormone कहाँ से रिलीज होता है. It is released from juxtaglomerular cells of the kidney and that is why हम कहते हैं kidneys भी responsible होते हैं RBC के production के लिए, erythropoiesis के लिए. Erythropoiesis means RBC production. So next question in front of us is from the year 2020 and question kya hai, which one of the following would help in prevention of diuresis. Diuresis ke prevention mein kaun kaam aayega bachcho, seedha question hai ye. More water reabsorption due to under secretion of ADH, reabsorption of sodium and water from renal tubules due to aldosterone, एट्रियल नेट्रियोरेटिक फैक्टर causes vasoconstriction, या फिर डिक्रीज इन द सिक्रीशन ऑफ रेनिन बाई juxtaglomerular सेल्स, JG सेल्स. दीज आर द ऑप्शंस. 2020 का क्वेश्चन है ये, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इन फ्रंट ऑफ अस, कि प्रिवेंट करना है अगर डायूरेसिस को तो हमें क्या करना पड़ेगा. दिस इज द क्वेश्चन एंड ऑप्शंस आर इन फ्रंट ऑफ यू ऑल एंड लेट्स सी व्हाट ऑल आंसर्स यू आर गिविंग. फॉर ईच क्वेश्चन यू आर बीइंग गिवन 10 seconds, सभी को 10 seconds का टाइम मिलता है. कुछ क्वेश्चन के आंसर्स 10 seconds के पहले पहले ही आ जाते हैं, 5 seconds के भी अंदर अंदर कुछ क्वेश्चन के आंसर्स आ जाते हैं जो इतने ईजी होते हैं, बट इन सम क्वेश्चन यू कैन टेक some extra time also, but ये वाला जो question है हमारा, ये तो हमारा बिल्कुल सीधा सीधा direct question है, right? So what do we want here? हम चाहते हैं कि diuresis prevent हो जाए. Diuresis का मतलब क्या है? The loss of water through the urine, that we want to prevent. उसे prevent करने के लिए हम क्या चाहेंगे कि हमारे body के अंदर water reabsorb हो जाए, right? Urine में नहीं जाके water should be reabsorbed. So how does that happen? Reabsorption of sodium ions and water, it takes place from renal tubules due to aldosterone. Aldosterone की वजह से जो renal tubules है हमारी, उसके through reabsorption हो जाता है किसका, सोडियम आयंस एंड वाटर का. अगर रीअब्सॉर्प्शन हो जाएगा तो ज्यादा वाटर लॉस यहां पर नहीं होगा. दैट इज व्हाई बी हैज टू बी द राइट आंसर हियर. बी ही हमारा करेक्ट आंसर यहां पर होना चाहिए. देन आफ्टर दैट कमिंग टू नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रॉम द ईयर 2019, 2019 का क्वेश्चन है ये एंड व्हाट काइंड ऑफ क्वेश्चन इट इज. यूज ऑफ आर्टिफिशियल किडनी ड्यूरिंग हीमोडायलिसिस मे रिजल्ट इन. ओके, सो व्हाट दे हैव आस्क्ड यू, आर्टिफिशियल किडनी अगर हमने यूज किया है हीमोडायलिसिस के दौरान, सो व्हाट कैन बी हैपन. यूज ऑफ एन आर्टिफिशियल किडनी ड्यूरिंग हीमोडायलिसिस मे रिजल्ट इन. व्हाट आर द ऑप्शंस, नाइट्रोजिनस वेस्ट बिल्ट अप इन द बॉडी,
नॉन एलिमिनेशन ऑफ एक्सेस पोटेशियम आयन्स या फिर रिड्यूस एब्जॉर्प्शन ऑफ कैल्शियम आयन्स बाय गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक्ट रिड्यूस्ड आरबीसी प्रोडक्शन एंड यू हैव टू टेल आउट ऑफ दिस विच वन इज द मोस्ट अप्रोप्रिएट. सबसे अप्रोप्रिएट आपको इसमें से सिलेक्ट करना है एंड देन द ऑप्शंस आर इन फ्रंट ऑफ यू ए डी ए बी सी डी बी सी. व्हाट शुड बी द करेक्ट आंसर ओवर हियर दैट यू हैव टू आंसर एंड द क्वेश्चन इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ पर. What they have asked you about dialysis and I can say here that they have asked you that agar artificial kidney yahan par use ki hui hai during hemodialysis iski wajah se what can be the consequence, what can be the result that you have to tell here. Okay, and as I can see the answers I have already started receiving and mostly the answers. Yes, the answers that I'm receiving here, most of them are correct only. Very good, bachcho. Bahut hi badhiya. So we all know ki yahan par agar baat chal rahi hai ki kidneys agar puri tarah se damage ho chuki hai. Okay, so in that condition, artificial kidney lagai jati hai. And during that, what can be the result of that? Kya result is baat ka ho sakta hai? First of all, there will be reduced absorption of calcium ions and from gastrointestinal tract, reduced RBC production. क्योंकि nitrogenous waste का built up तो नहीं होगा क्योंकि हम hemodialysis कर रहे हैं और non elimination of excessive potassium ions will also not take place because ये जो system होता है वो इतना तो कर ही पाएगा. But what is not going to happen? That means क्या इसकी वजह से दूसरा result क्या होगा? That means इसकी वजह से calcium ions हमारे GIT से नहीं absorb हो पाएंगे और RBC का production भी effect होगा क्योंकि hemodialysis जब होता है तो उसकी वजह से blood से nitrogenous waste तो निकल जाते हैं लेकिन उसके अलावा जो functions हमारी kidney perform करती है, we all know that our kidney also performs the function of erythropoiesis, then हमारे GIT के through calcium ions का reabsorption हो पाता है. So ये सारे फंक्शंस उसकी वजह से अफेक्ट हो जाएंगे. दैट इज गोइंग टू बी द रिजल्ट ऑफ दिस. दैट इज व्हाई जितने भी बच्चों ने सी और डी सिलेक्ट करके आंसर दिया है दैट इज एब्सोल्युटली करेक्ट. यस एब्सोल्युटली राइट बिल्कुल सही है. दैट इज योर डी हैज टू बी द करेक्ट आंसर हियर. डी ही हमारा सही आंसर यहां पर होना चाहिए. देन आफ्टर दिस कमिंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन एंड द क्वेश्चन इज फ्रॉम द ईयर 2019. क्वेश्चन क्या है? विच ऑफ द फॉलोइंग फैक्टर्स इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द फॉर्मेशन ऑफ कंसेंट्रेटेड यूरिन. कंसेंट्रेटेड यूरिन कब बनती है बॉडी में? हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर ड्यूरिंग ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन, लो लेवल्स ऑफ एंटी डायूरेटिक हॉर्मोन्स, maintaining hyper osmolarity towards the medullary interstitium in the kidneys, ya fir secretion of erythropoietin by juxtaglomerular complex. Now options bahut hi isme abrupt diye hue hain, aap dekh ke hi aapko samajh jana chahiye what should be the right answer. yahan par baat chal rahi hai ke formation of concentrated urine ke liye क्या इसमें से जरूरी है. कंसेंट्रेटेड यूरिन कब फॉर्म होती है? व्हाट मैकेनिज्म इज रिस्पॉन्सिबल फॉर फॉर्मिंग द कंसेंट्रेटेड यूरिन? दैट वी ऑल नो दैट इज योर काउंटर करंट मैकेनिज्म. काउंटर करंट मैकेनिज्म होता है इसी की वजह से द यूरिन इट गेट्स कंसेंट्रेटेड राइट. एंड व्हाट इज द बेसिक मैकेनिज्म बिहाइंड दैट? दैट वी हैड स्टडीड कि बेसिक उसका मैकेनिज्म क्या होता है, हम क्या चाहते हैं वहां पर, कैसे हम कंसेंट्रेटेड यूरिन, how we can form concentrated urine, that you have to tell here. Okay, and as I can see here, bahut hi important topic hai. The mechanism of concentration of urine, your counter current mechanism, is a very very important topic that we have studied. Okay, so now I can see here that the answers that I am receiving for this particular question, yes, absolutely. काउंटर करंट मैकेनिज्म सभी को याद है, इसका मतलब है यहाँ पर सभी को काउंटर करंट मैकेनिज्म अच्छी तरह से याद है. एंड वी ऑल नो कि अगर हमें यूरिन को कंसेंट्रेट करना है, कंसेंट्रेटेड यूरिन मतलब यूरिन के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा वेस्ट मटेरियल हो और वाटर मिनिमम हो. वी डोंट वॉन्ट वाटर लॉस थ्रू यूरिन, वी वॉन्ट मैक्सिमम सोल्यूट शुड बी देयर एंड मिनिमम वाटर शुड बी देयर इन द यूरिन. सो फॉर दैट वॉट वी हैव टू डू कि जो हमारे किडनीज के अंदर मीड्यूलरी इंटरस्टिशियम होता है उसमें हम चाहते हैं हाइपर ऑस्मोटिक कंडीशन
कंडीशन क्रिएट हो जाए. अगर उसमें हाइपर ऑस्मोटिक कंडीशन रहेगी सो व्हाट विल हैपन, जो भी वाटर रहेगा हमारे ट्यूब्यूल से दैट वाटर इज गोइंग टू बी रीअब्सॉर्ब्ड. अगर इसके आसपास हाइपर ऑस्मोलैरिटी क्रिएट हो जाएगी सो वाटर का रीअब्सॉर्प्शन होगा यहाँ पर. सो दैट इज द एक्चुअल कंसेप्ट ऑफ योर कंसेंट्रेशन ऑफ यूरिन. तो इस तरह से अगर वाटर रीअब्सॉर्ब हो जाएगा तो हमारी यूरिन में ज्यादा से ज्यादा सॉल्यूट और कम से कम पानी जा पाएगा. सो दैट्स व्हाई सी इज द राइट आंसर हियर. काउंटर करंट मैकेनिज्म बहुत ही डिटेल में हमने पढ़ा है सो यू हैव टू गो थ्रू इट वेरी नाइसली. देन नेक्स्ट क्वेश्चन है 2018 का एंड द क्वेश्चन इज मैच द फॉलोइंग आइटम्स गिवन इन कॉलम वन विथ कॉलम टू एंड सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन फॉर दैट. एंड हियर यू कैन सी ग्लाइकोज यूरिया, गाउट, रीनल कैल्कुलाई, ग्लोमेरुलर. सो हियर दैट इज गिवन एक्यूमुलेशन ऑफ यूरिक एसिड इन जॉइंट्स. यहाँ पर इन जॉइंट्स है. देन मास ऑफ क्रिस्टलाइज सॉल्ट्स विद इन किडनीज. देन इन्फ्लेमेशन इन ग्लोमेरुलाई एंड देन प्रेजेंस ऑफ ग्लूकोज इन नेफ्राइटिस यूरिन. दीज आर द कॉलम्स एंड हियर यू कैन सी ए बी सी डी आर द ऑप्शंस. यू हैव टू मैच द कॉलम एंड देन टेल द आंसर. आपको मैच करने हैं कॉलम्स एंड देन यू हैव टू टेल द आंसर्स एंड लेट्स सी व्हाट ऑल यू हैव टू टेल हियर. ऑल राइट ओके. सो दिस इज अ डायरेक्ट क्वेश्चन अगेन एंड एज वी कैन सी हियर फर्स्टली इफ यू टॉक अबाउट योर ग्लाइकोज यूरिया सो व्हाट इज दैट. दैट इज प्रेजेंस ऑफ ग्लूकोज इन नेफ्राइटिस यूरिन. सो ये हमारा फोर के सामने वी विल राइट डाउन ए एंड वी विल चेक दैट किस ऑप्शन में है. येस डी हैज टू बी द राइट आंसर. देन आफ्टर दैट गाउट. व्हाट इज गाउट. गाउट कंडीशन में क्या होता है. गाउट के अंदर एक्यूमुलेशन हो जाता है यूरिक एसिड का. राइट यूरिक एसिड का एक्यूमुलेशन कहां पर. जॉइंट्स पे. देन रीनल कैलकुलाई. रीनल कैलकुलाई व्हाट इज दैट. रीनल कैलकुलाई मतलब किडनी स्टोन्स. किडनी स्टोन्स क्या होते हैं बेसिकली. दे आर मास ऑफ क्रिस्टलाइज सॉल्ट्स within the kidney. So here we will write C. Then other than that, we all can say that see that there is glomerular that is inflammation. So that is inflammation in glomeruli only and that is why here we will see that it is D over here. So the next question is in front of us from the year 2017 and the question is a decrease of blood pressure or volume will not cause the release of atrial natriuretic factor, aldosterone, ADH ya fir renin. Again a direct question. You all have to remember RAAS mechanism, RAS mechanism, very important. So from that only this question is there. And agar decrease hua hai blood pressure to isme se kya release nahi hoga, that you have to tell here. And as I can see that the answers that I am receiving for this question, all right, okay. So mostly the answers that I am receiving for this question are absolutely correct. And we all know कि अगर blood pressure decrease हुआ है तो उस case में क्या नहीं release होगा. आपका atrial natriuretic factor is not going to be released in that case. Why? Because ANF जो है अपना वो कब release होगा. जब blood pressure increase हो जाएगा. जब blood pressure increase होगा उसे decrease करने के लिए atrial natriuretic factor will be released. While आपका aldosterone, ADH, renin ये सब आपके RAS mechanism में, that means renin, angiotensin, aldosterone system में काम करते हैं and इनका function क्या है, जब हमारा blood pressure कम हो तो उसे बढ़ाना. So अगर decrease हो रहा है तो ANH will not be released. So A has to be the right answer for this particular question. Then next question is in front of us from the year 2017. और question क्या है, which of the following statements is correct. Correct statement आपको यहाँ पर select करना है. The descending loop of Henle is impermeable to water. The ascending limb of loop of Henle is permeable to water. या फिर ascending limb of loop of Henle is permeable to electrolytes. Or ascending limb of loop of Henle is impermeable to water. And again, a direct question from loop of Henle. You all have to remember the limbs of loop of Henle. That कौन सी लिम्ब किसके लिए पर्मिएबल होती है या फिर इम्पर्मिएबल होती है. दिस इज एक्चुअली अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक. ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है एंड दैट यू हैव टू डेफिनेटली रिमेंबर. लूप ऑफ हेनले दैट
इन दैट योर असेंडिंग डिसेंडिंग लिम्स दोनों ही आपको याद रखनी है. येस आई कैन डेफिनेटली सी योर आंसर, आई कैन सी एवरी वंस आंसर, मुझे आंसर्स यहाँ पर आ रहे हैं, आई एम रिसीविंग द आंसर्स एंड आई कैन ऑल्सो सी दैट मोस्ट ऑफ यू आर आंसरिंग करेक्टली एज वेल. ऐसा नहीं सोचना दैट आई एम नॉट सीइंग एनी वंस आंसर्स, आई कैन सी एवरी वंस आंसर्स, आई कैन सी एवरी वंस रिस्पॉन्सेज कि कौन बच्चा किस तरह से रिस्पॉन्ड यहाँ पर कर रहा है. येस सो एब्सोल्यूटली करेक्ट, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, यू आर एब्सोल्यूटली करेक्ट. Yes, so now let's talk about this particular question. क्या पूछा है यहाँ पर, करेक्ट स्टेटमेंट आपको बताना है. करेक्ट स्टेटमेंट क्या होना चाहिए यहाँ पर, डिसेंडिंग लिम्ब ऑफ लूप ऑफ हेनले, क्या हेनले इम्पर्मेबल होता है क्या वाटर के लिए? नो, दिस इज रॉन्ग. देन असेंडिंग लिम्ब, इज इट परमेबल टू वाटर? द असेंडिंग लिम्ब इज परमेबल टू वाटर, सो नो. देन डिसेंडिंग लिम्ब इज एक्चुअली परमेबल टू इलेक्ट्रोलाइट्स? No. Then ascending limb of loop of Henle is impermeable to water. जो हमारा ascending limb होता है that is actually impermeable to water. And this is a true statement. ये हमारा statement बिल्कुल सही है loop of Henle के लिए. So that is why the answer we have to select here. Then after this, the part of nephron, 2016 का question है. The part of nephron involved in active reabsorption of sodium. Active reabsorption of sodium कौन करवाता है? डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, बाउमेंस कैप्सूल या फिर डिसेंडिंग लिम्ब ऑफ हेनले, लूप ऑफ हेनले. एंड दे हैव आस्क्ड यू अबाउट एक्टिव रीअब्सॉर्प्शन ऑफ सोडियम. अगेन अ क्वेश्चन फ्रॉम योर वेरी इंपॉर्टेंट थिंग दैट इज नेफ्रॉन. नेफ्रॉन का जो स्ट्रक्चर है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है. एक एक पार्ट नेफ्रॉन का यू हैव टू रिमेंबर दैट वेरी वेल बिकॉज दैट इज एक्चुअली वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक. बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका नेफ्रॉन. नेफ्रॉन का स्ट्रक्चर, काउंटर करंट मैकेनिज्म, दीज आर सम सर्टन थिंग्स जिससे रिपीटेडली क्वेश्चंस पूछे जाते हैं. एज आई कैन सी हियर सभी को ये बात याद है दैट इफ वी टॉक अबाउट योर रीअब्सॉर्प्शन वाला पार्ट. सो रीअब्सॉर्प्शन कहाँ से होता है सोडियम का? प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल. जितने भी बच्चों ने यहाँ पर बी आंसर दिया है, वेरी गुड, दैट इज एब्सोल्यूटली एब्सोल्यूटली करेक्ट. देन कमिंग टू नेक्स्ट क्वेश्चन इन फ्रंट ऑफ अस एंड द क्वेश्चन इज फ्रॉम द ईयर 2015. क्वेश्चन है कि ह्यूमन यूरिन इज यूजुअली एसिडिक बिकॉज, ह्यूमन यूरिन का एसिडिक होने का रीजन क्या है? पोटेशियम एंड सोडियम एक्सचेंज जनरेट्स एसिडिटी, हाइड्रोजन आयंस आर एक्टिवली सिक्रीटेड इनटू द फिल्ट्रेट, द सोडियम ट्रांसपोर्टर एक्सचेंजेस वन हाइड्रोजन आयन फॉर ईच सोडियम आयन इन पेरिट्यूब्यूलर कैपिलरीज, या फिर एक्सक्रीटेड प्लाज्मा प्रोटीन्स आर एसिडिक इन नेचर. वॉट इज द रीजन बिहाइंड ह्यूमन यूरिन बींग एसिडिक? बहुत ही जनरल सा क्वेश्चन है. अगर आपको फर्स्ट इम्प्रेशन हो सकता है इस क्वेश्चन का कि आपको लगे कि वॉट काइंड ऑफ क्वेश्चन इज दिस, वी डोंट नो द आंसर, बट अगर आप थोड़ा भी सोचोगे यू विल बी एबल टू आंसर करेक्टली फॉर दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन. आई एम रियली वेरी श्योर अबाउट इट. सो ऑल ऑफ यू नो यू हैव गॉट द टाइम ऑफ 10 सेकेंड्स एंड लेट्स सी हु ऑल आर ऑलरेडी हियर विद देयर आंसर्स एंड वेरी गुड. अगेंस्ट माई एक्सपेक्टेशन मैनी किड्स आर एक्चुअली आंसरिंग वेरी करेक्टली. बहुत ही बढ़िया बच्चों, तो मतलब क्वेश्चन समझ में आ गया है, उसके पीछे का रीजन यू आर एबल टू अंडरस्टैंड ऑल ऑफ यू. ओके दैट्स ग्रेट. सो एज वी कैन सी हियर क्वेश्चन में पूछा गया है कि व्हाई इज ह्यूमन यूरिन एसिडिक, एंड वी ऑल नो दैट एसिडिक पीएच अगर है तो उसके अंदर वी नो दैट हाइड्रोजन आयंस का कंसंट्रेशन ज्यादा होता है, एंड वी ऑल्सो नो दैट हाइड्रोजन आयंस आर एक्टिवली सिक्रीटेड इन टू द फिल्ट्रेट. दिस वी हैव स्टडीड एक्चुअली, एंड दैट्स वाई दिस इज गोइंग टू बी द रीजन बिहाइंड ह्यूमन यूरिन बींग एसिडिक. Then coming to next question in front of us, and the question is, which of the following causes an increase in sodium reabsorption in DCT, distal convoluted tubule mein, sodium ka reabsorption kiski wajah se bad jata hai? And the question is from 2014. Increased aldosterone levels, increased antidiuretic hormone levels, decrease in aldosterone या फिर decrease in ADH, that means antidiuretic hormone. Direct question, बिल्कुल सीधा सीधा question है, आपको बताना है कि sodium ions का reabsorption कब बढ़ जाता है, किसकी वजह से बढ़ जाता है, aldosterone के बढ़ने की वजह से, ADH के बढ़ने की वजह से, या फिर उनके decrease होने की वजह से. This is the direct question that you can see here. And questions you can, as you all can see, they are being directly asked. ये जो excretory
प्रोडक्ट्स वाला चैप्टर है आपका, एलिमिनेशन ऑफ एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स. दैट इज एक्चुअली क्वाइट ईजी फॉर यू, इट्स वेरी गुड फॉर योर स्कोरिंग. मतलब आपका स्कोर इससे एकदम बूस्ट हो सकता है, बिकॉज चैप्टर बहुत ही छोटा सा है और उसमें से इतने क्वेश्चंस, मतलब अगर दो क्वेश्चन भी आ गए तो बहुत ही ज़्यादा आपके लिए इसके अंदर बेनिफिट है इफ़ यू प्रिपेयर दिस चैप्टर वेल. एंड एज आई कैन सी, All right, so already I am receiving the correct, absolutely correct answers for this question. Very good. Bahut hi badhiya bachcho. All right. And yes, definitely. I can see your reaction. Don't worry at all. Whenever you are reacting here, I always tell you that I go through everyone's answers. Main sabhi ke answers yahan par go through karti hu. So don't worry about it. ओके बेटा चिरंजीवी, मैं बार बार आपको यही बात बताती हूँ, आई गो थ्रू योर आंसर्स एवरी टाइम, सो डोंट वरी अबाउट इट. ओके चलिए, सो नाउ एज वी कैन सी हियर के ऑप्शंस में दिया है आपको एल्डोस्टेरॉन और ADH. नाउ ये तो पता है कि वी एक्चुअली द इंक्रीज इन सोडियम रीअब्सॉर्प्शन किसकी वजह से होता है, अगर आपका एल्डोस्टेरॉन लेवल इंक्रीज हो जाएगा, इफ देर इज एन इंक्रीज इन एल्डोस्टेरॉन लेवल्स, सो देर इज गोइंग टू बी एन इंक्रीज इन सोडियम रीअब्सॉर्प्शन थ्रू द डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल. नाउ दिस इज अ क्वेश्चन विच डज नॉट हैव एनी ट्रिक, सीधा क्वेश्चन है, डायरेक्ट एनसीईआरटी में सारी बातें दी हुई है, एज इट इज क्वेश्चन इज आस्क्ड हियर. सो इंक्रीज जब एल्डोस्टेरॉन का लेवल होता है उसकी वजह से भी आप that DCT के through आपका sodium ions का reabsorption बढ़ जाता है. So that was a direct one. Then अगला question आपके सामने 2013 का, and the question is figure shows human urinary system with structures A to D. Select option which correctly identifies them and gives their characteristic and or their functions also. So here is the diagram. Diagrams are always very important. NCERT के सारे diagrams, सारे table आपको बिल्कुल यहाँ पर imprinted होने चाहिए, so that कभी भी आपके सामने आ जाए you must be able to identify all the labelings. सारी labelings आपको याद होनी चाहिए अच्छे से. So as we can see here, A, B, C, D is the labeling over here. If you are not able to see, let me highlight it for you. ये है आपका A labeling. Then here there is B. यहाँ पर B दिया हुआ है, then this is C and here there is D. And options में क्या दिया है, C is medulla. C को medulla कहा है, and inner zone of kidney and contains complete nephrons. Then next में दिया है, D is cortex. D cortex है, outer part of kidney and do not contain any part of nephrons. या फिर A is adrenal gland, located at anterior part of kidney, secretes catecholamines which stimulate glycogen का breakdown. And then B is pelvis. B दिया है pelvis, broad funnel shaped space, inner to hilum directly connected to the loops of Henle. These are the options in front of you, and again a quite direct diagram in front of you. Let's see what all you have to answer for this particular question. Seedha seedha question directly de diya hai, bilkul bhi language mein koi twist nahi hai. So I am expecting बिल्कुल ऐसे ही आप रिस्पॉन्ड करें. आई वॉज एक्सपेक्टिंग दिस ओनली. वेरी गुड बच्चों, बहुत ही बढ़िया, एब्सोल्युटली. सो अभी तक जितने भी आंसर्स आए हैं बिल्कुल सही आए हैं. और एनसीईआरटी के टेबल्स, डायग्राम्स, प्लीज मेक श्योर दैट यू गो थ्रू देम अगेन एंड अगेन. ऐसा नहीं कि सिर्फ जब हम चैप्टर पढ़ रहे हैं उस टाइम आपने डायग्राम देख लिया, उससे आपको लेबलिंग याद नहीं होने वाली है. इफ यू कीप गोइंग थ्रू इट अगेन एंड अगेन, तभी आपको उसकी लेबलिंग, इट विल बी देयर इन योर माइंड. ओके, सो नाउ इफ यू सी दिस डायग्राम, इफ यू लुक एट दिस डायग्राम, और अगर हम यहाँ पर स्टेटमेंट्स पढ़ें, तो सबसे पहले दिया है कि सी आपका मेड्यूला है और उसके अंदर कोई भी पूरा का पूरा कंप्लीट नेफ्रॉन होता है. सो दैट्स नॉट ट्रू, कंप्लीट नेफ्रॉन हमारे मेड्यूला में नहीं होता है. देन डी कॉर्टेक्स दिया है आउटर पार्ट, एंड इट कंटेन्स, इट डज नॉट कंटेन एनी पार्ट. वी नो दैट कॉर्टेक्स में भी देर इज सम पार्ट ऑफ नेफ्रॉन, सो ये भी गलत है. देन ए इज एड्रिनल ग्लैंड, ए यहाँ पर ऊपर छोटा छोटा एड्रिनल ग्लैंड लेबल किया हुआ है, दैट इज ट्रू. And it is actually, it secretes catecholamines, ये भी सही बात है, which stimulate glycogen का breakdown. So catecholamines like your adrenaline, noradrenaline, they are actually released by it. So ये हमारा correct statement है बिल्कुल, C statement is correct. और बाकी last भी देख लो, B को pelvis का है और उसमें ये बोला है कि directly ये loops of Henle से connected होता है, so this is also not true. हमारा C statement यहाँ पर बिल्कुल सही है, and that's why we have to select statement C. Okay, so the next question is in front of us, and that is,
Which one of the following characteristics is common to both humans as well as adult frogs? Humans or adult frogs के अंदर क्या characteristic common होती है? That you have to tell. And the options in front of you are four-chambered heart, internal fertilization, nucleated RBC या फिर ureotelic mode of excretion. And the question, I hope you all are going to answer this correctly because एक adult frog और human के बीच में आपसे common पूछा हुआ है, common characteristic पूछा हुआ है. And four-chambered heart होता है क्या? या फिर इंटरनल फर्टिलाइजेशन, न्यूक्लिएटेड आरबीसी, यूरियोटेलिक मोड ऑफ एक्सक्रीशन. वेरी डायरेक्ट क्वेश्चन, वेरी डायरेक्ट क्वेश्चन. दिस इज फ्रॉम द ईयर 2012 इन फ्रंट ऑफ यू. एंड लेट्स सी व्हाट ऑल यू हैव टू आंसर फॉर दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन. क्या आंसर्स आप लोगों के आ रहे हैं? दैट आई कैन सी हियर. ओके, वेरी गुड. तो मतलब ये क्वेश्चन तो सभी को बिल्कुल क्लियर है. वी ऑल नो दैट जो हमारा एडल्ट फ्रॉग होता है और ह्यूमंस होते हैं, कोई भी बच्चा ऐसा है जो कि यहाँ पर डी के अलावा कोई आंसर देना चाहता है? एवरी वन कैन अग्री दैट द आंसर शुड बी डी हियर. एडल्ट फ्रॉग और ह्यूमंस के बीच में कॉमन सिमिलैरिटी क्या है कि दोनों के अंदर यूरियोटेलिक मोड ऑफ एक्सक्रीशन होता है. बोथ ऑफ देम एक्सक्रीट यूरिया. एंड फोर चेम्बर्ड हार्ट, नो. एडल्ट, वी ऑल नो दैट फ्रॉग्स के पास तो थ्री चेम्बर्ड हार्ट होता है वाइल ह्यूमंस के पास फोर चेम्बर्ड. इंटरनल फर्टिलाइजेशन, नो. फ्रॉग्स में एक्सटर्नल, हमारे अंदर इंटरनल. देन न्यूक्लिएटेड आरबीसीज, we don't have nucleated RBCs, we all know this thing. So that is why ureotelic mode of excretion is definitely correct. Hum dono ke hi andar urea is the excretory product. So that's why D we will have to select here. Jitne bhi bachchon ne D answer kiya hai, very good. Now coming to next question in front of us from the year 2012 again. And the question is, the maximum amount of electrolytes and water, that is 70-80% from the glomerular filtrate, is reabsorbed in which part of nephron? Kis part, nephron ke kis part se 70-80% absorption hota hai kiska? Electrolytes ka. Ascending limb of loop of Henle, distal convoluted tubule, proximal convoluted tubule या फिर descending limb of loop of Henle. इनमें से कौन से part के अंदर 70-80% of reabsorption of maximum amount of electrolytes, मतलब water 70-80% and electrolytes का maximum percent कहाँ से reabsorb होता है? That is the question and these are the options in front of you. Again, a direct question, फिर से एक सीधा सीधा question है. बिल्कुल examiners see, they are actually very lenient in this chapter, I think. बिल्कुल भी आपको language की twisting नहीं कर रहे हैं. सीधे सीधे question they are asking you. Yes, everyone is agreeing. मैम याद भी तो होना चाहिए. डेफिनेटली आपको याद होगा तभी तो यू विल बी एबल टू आंसर. अदरवाइज तो सीधे इजी क्वेश्चंस भी आपको डिफिकल्ट लगेंगे इफ़ यू हैव नॉट स्टडीड. अगर पढ़ाई ही नहीं करके गए हो नीट एग्जाम, नीट के जैसी एग्जाम देने, तब तो बात ही अलग है डेफिनेटली. बट हियर वी आर टॉकिंग अबाउट द प्रिपेयर्ड वंस. अगर आपने अच्छे से प्रिपरेशन की है, इफ़ यू हैव स्टडीड वेल, देन आई डोंट थिंक इसमें किसी को भी कोई भी प्रॉब्लम आनी चाहिए. येस और नो, एवरी वन कैन अग्री? All right, so now as I can see here that mostly jo answers yahan par aaye hain, they are definitely correct. Bilkul correct answers hi hain. Bahut hi, I think bahut hi kam bachchon ne yahan par kuch confusion create kiya hai. Otherwise I can see here that mostly jo response yahan par mil raha hai, that is definitely correct only. So yes, we all know that maximum जो reabsorption होता है, क्या है reabsorption की साइट? Maximum reabsorption takes from proximal convoluted tubule, that is PCT. Proximal convoluted tubule से ही तो maximum reabsorption takes place and that's why C has to be our correct answer here. C हमारा बिल्कुल सही answer है, तो उसको mark करके हम आगे अगले question पे चलते हैं. Next question is from the year 2012 again and the question is, a fall in glomerular filtration rate, that is GFR, जब fall होता है तो इसकी वजह से क्या होता है? Again, direct question. What is activated as a result of this? Juxtaglomerular cells to release renin, या फिर adrenal cortex to release aldosterone, or adrenal medulla to release adrenaline, या फिर posterior pituitary to release vasopressin. What should be the correct answer for this question? That has been asked here.
अ फॉल इन ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट रेट, जैसे ही आपका GFR गिरता है तो उसकी वजह से कॉर्न एक्टिवेट हो जाता है यहाँ पर. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एंड यहाँ पर ऑप्शंस आपके सामने दिए हैं. सीधा सीधा क्वेश्चन है, लैंग्वेज में भी कोई ट्विस्ट नहीं है, सीधे NCERT की लाइन्स आप देख सकते हो यहाँ पर आपसे एज इट इज पूछ रखी है. सो लेट्स सी व्हाट ऑल यू हैव टू आंसर फॉर दिस क्वेश्चन, किस किस को ये बात बिल्कुल अच्छे से याद है. लेट मी चेक. ऑल राइट, सो एज आई कैन से बिल्कुल लाइटनिंग फास्ट स्पीड से अभी तक काफी आंसर्स ऑलरेडी आई हैव रिसीव्ड, एंड आई मस्ट से दैट यस मोस्ट ऑफ देम आर करेक्ट ऑल्सो. बिल्कुल सही यहाँ पर रिस्पॉन्स है आपका. वेरी गुड. ओके, जैसे ही आपका GFR इज डिक्रीज्ड, सो वॉट हैपन्स एज अ रिजल्ट ऑफ दैट. All right, 5 more seconds, then we will see the answer of this question. And as I can see, yes, very good, absolutely correct. सभी ने यहाँ पर अभी तक correct answer दिया है. And हम सभी को पता है कि GFR जैसे ही decrease होता है, तो उसकी वजह से what happens? हमारा juxta glomerular cells, they get activated and they release renin, single N वाला renin. Okay, don't get confused between renin and renin. सभी को याद होना चाहिए ये renin हमने कहाँ पढ़ा था and ये renin कहाँ पढ़ा है. So this is what they are talking about, RAAS mechanism, RAAS mechanism की बात चल रही है. So that is why A has to be the right answer here. A हमारा बिल्कुल correct answer है. Then आ जाते हैं अगले question पे, from the year 2011 in front of your screen, and the question is which one of the following statements is correct with respect to kidney function regulation. Kidney function के regulation के लिए कौन सा correct statement है ये आपको यहाँ पर बताना है. And questions क्या, options क्या है? When someone drinks lots of water, तो ADH release is suppressed. या फिर exposure to cold temperature stimulates ADH release. या फिर an increase in glomerular blood flow stimulates formation of angiotensin 2. Ya fir during summer, when body loses lots of water by evaporation, the release of ADH is suppressed. Isme se kya aap select karenge for correct functioning of your regulation of kidney function. Correct statement aapko yahan par select karna hai, and these statements are in front of us. And you can understand that ki ye bhi jo statements hai hamare, ये भी बिल्कुल सीधे सीधे डायरेक्ट स्टेटमेंट्स ही है राइट फ्रॉम योर NCERT. सो दैट इज व्हाई प्लीज पे योर अटेंशन टू NCERT, वर्शिप NCERT. अगर आप नीट में स्कोर करना चाहते हैं, बायो में स्कोर करना चाहते हैं, अगर 320-340 प्लस अगर आपका टारगेट है, सो NCERT इज द की. आप अभी तक जितने भी क्वेश्चंस हमने देखे, यू कैन सी दे हैव बीन आस्क्ड फ्रॉम NCERT ओनली. ओके, सो नाउ एज आई कैन सी हियर. All right, so yes, definitely right. As I can see that your response I have already received, and definitely, yes, that's true. The response that I have got here is definitely very good. Mostly बच्चों ने यहाँ पर सही ही answers किए हैं, because we all know कि अगर यहाँ पर this is given that someone drinks lots of water, जब हम बहुत ज़्यादा पानी पीते हैं तो उस वक्त हमारी body के अंदर ADH का release suppress हो जाता है. क्यों ADH का release suppress हो जाता है? Because already if you are drinking lots of water, आज आपने काफ़ी ज़्यादा पानी पिया है, तो इसकी वजह से ADH का release सप्रेस हो जाएगा. बिकॉज वी ऑल नो दैट डायूरेसिस क्या होता है. डायूरेसिस इज द लॉस ऑफ वाटर थ्रू यूरिन. एंड एंटी डायूरेटिक हार्मोन क्या करता है? एंटी डायूरेटिक हार्मोन का काम है टू reduce this loss of water through urine, है ना. So अगर हमारे पास already body में enough amount of water है, तो हमें ADH की ज़रूरत ही नहीं है. We don't require ADH at that time, because we are already consuming lots of water, and we want कि थोड़ा diuresis should take place in our water, in our body, to maintain the fluid and salt balance. So that is why this is going to be the right statement. हमारा A statement ही बिल्कुल correct है. So that's why we will select it over here, and then move to the next question. जितने भी बच्चों ने यहाँ पर A
ए आंसर दिया है, बहुत ही जल्दी आंसर्स आए कुछ बच्चों के, तो दैट इज रियली वेरी अप्रिशिएबल. ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे सामने, विच ऑफ द फॉलोइंग करेक्टली एक्सप्लेन्स द फंक्शन ऑफ अ स्पेसिफिक पार्ट ऑफ ह्यूमन नेफ्रॉन. ह्यूमन नेफ्रॉन के स्पेसिफिक पार्ट का फंक्शन कहाँ पर करेक्टली एक्सप्लेन किया गया है? पोडोसाइट्स, दे क्रिएट माइन्यूट स्पेसेस और स्लिट पोर्स फॉर फिल्ट्रेशन ऑफ ब्लड इन टू द बाउमेन्स कैप्सूल. Henle's loop, most reabsorption of major substances from the glomerular filtrate, it takes place over here. Ya fir DCT, reabsorption of potassium ions into surrounding blood capillaries. Ya fir afferent arteriole carries the blood away from the glomerular towards the renal vein. अब आप पढ़ते ही समझ जाना चाहिए आपको कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर गलत लिखा है, कौन सा स्टेटमेंट सही है, दैट यू मस्ट बी एबल टू जज ओवर हियर. 2011 का क्वेश्चन है, अगेन द क्वेश्चन इज क्वाइट डायरेक्ट, ऐसा कोई भी स्टेटमेंट इसमें नहीं है जिसमें आपको बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन हो जाए. राइट, सो दे हैव आस्क्ड यू अबाउट द डिफरेंट पार्ट्स ऑफ नेफ्रॉन एंड विच पार्ट is matched correctly with its function. Kiska function correctly matched hai yahan par? That you have to tell. So firstly, as you can see here, podocytes ke samne likha hai that they create minute pores or slits. So let's see what you all have to answer for this question. Kya aap logon ne yahan par answer kiya hai? Let me check that. Alright. Okay, so as I can see, mostly the answers that I have received, yes, they are correct. I must say that. मोस्टली जितने भी बच्चों ने यहाँ पर आंसर्स भेजे हैं अभी तक, एटलीस्ट दे ऑल आर करेक्ट, और आई फील रियली वेरी हैप्पी जब सारे ही बच्चों का एक ही आंसर आता है एक क्वेश्चन के लिए. अदरवाइज बहुत सारे बच्चे अलग अलग आंसर्स भेजते हैं. सो राइट नाउ इट्स नॉट हैपनिंग लाइक दैट, डेफिनेटली बिल्कुल सही. सो येस डेफिनेटली वी ऑल नो कि पोडोसाइट्स हमारे पास होते हैं, पोडोसाइट्स दे आर द सेल्स. वॉट डू दे डू? वो एक्चुअल में ऐसी स्लिट पोर्स क्रिएट करते हैं जिससे कि फिल्ट्रेशन होता है ब्लड का इन टू द बाउमेन्स कैप्सूल. दैट इज डेफिनेटली ट्रू. आई होप यू ऑल रिमेंबर पोडोसाइट्स, दे आर दिस काइंड ऑफ सेल्स. इस तरह की छोटी छोटी स्लिट्स बन जाती हैं, फिल्ट्रेशन स्लिट्स आर फॉर्म बिटवीन देम, जिसकी वजह से हमारा फिल्ट्रेशन हो पाता है ब्लड का. सो दैट्स वाई ए, अगेन ए हमारा यहाँ पर करेक्ट है. सो वी विल सिलेक्ट ए and move on to the next question. So the next question in front of your screen right here, again from the year 2011. Uricotelic mode of excreting nitrogenous waste is found in. Kiske andar milta hai uricotelic mode of excretion? We all know this thing, right? Birds and annelids, insects, amphibians, reptiles, ephyreptiles and birds. Who is uricotelic out of these? That you have to tell. Uricotelic, that means uric acid. Kaun excrete karta hai inme se? That you have to tell. And direct question hai, so zyada time nahin lagna chahiye isme. Ye questions aise hote hain jo ki aap 5 second ke अंदर आंसर कर सकते हैं. दीज आर दीज काइंड ऑफ क्वेश्चंस एंड एज आई कैन सी हियर, यस डेफिनेटली द आंसर्स दैट आई एम रिसीविंग आर डेफिनेटली ट्रू, डेफिनेटली करेक्ट. वी ऑल नो दिस थिंग कि हमारे इसमें से यूरिकोटेलिक कौन है? यूरिकोटेलिक आर एम्फीबियंस एंड बर्ड्स. सो दैट्स व्हाई वी विल सिलेक्ट ए एंड वी विल मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन इन फ्रंट ऑफ अस. एंड द क्वेश्चन अगेन फ्रॉम द ईयर 2011. Which one of the following is not a part of renal pyramid? Peritubular capillaries, convoluted tubules, collecting ducts ya fir loop of Henle. In mein se kaun part nahi hai aapke renal pyramid ka? That you have to tell here. Again, 5 seconds se bhi kam lagne chahiye kyunki seedha seedha question hai, direct question hai bilkul. And we all know that jab baat hoti hai renal pyramids ki, so renal पिरामिड के अंदर पेरिट्यूबुलर कैपिलरीज होती है क्या? यस. कलेक्टिंग डक्ट्स, यस. लूप ऑफ हेनले, यस. बट कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स, दे आर नॉट अ पार्ट ऑफ रीनल पिरामिड. वो तो कॉर्टेक्स वाले रीजन में होती है हमारे. सो दैट्स वाई बी हैज टू बी द राइट आंसर ओवर हियर. दैट इज, इट इज नॉट अ पार्ट ऑफ रीनल पिरामिड बिकॉज कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स आर प्रेजेंट इन द कॉर्टेक्स रीजन. सो दैट्स वाई बी हमारा करेक्ट आंसर है, उसको मार्क कर दिया हमने. एंड बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे. एंड लेट मी सी, जितने भी बच्चों ने बी आंसर किया है यहाँ पर, वेरी गुड, एब्सोल्युटली करेक्ट. देन नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं. 2010 का क्वेश्चन है ये. एंड द क्वेश्चन इज, द प्रिंसिपल नाइट्रोजिनस एक्सक्रीटरी कंपाउंड इन ह्यूमंस इज सिंथेसाइज्ड. वेयर इज इट सिंथेसाइज्ड? किडनीज में, बट इज एलिमिनेटेड थ्रू लिवर.
kidneys and eliminated by kidneys as well, in liver and eliminated through bile, ya fir in liver but eliminated mostly through kidneys. These are the options in front of us. And 2010 ka question, bahut hi seedha saadha sa question hai. There is nothing difficult about this question because we all know excretory products, where are they formed? Where are they mainly formed? Very good, absolutely correct. Liver mein everyone knows that they are formed in liver, lekin unka mostly elimination kiske through hota hai? Kidney ke through. That's why the statement yahan pe dikh raha hai hame correct, that it is formed in liver but eliminated mostly through kidneys. So D has to be the right answer here. Then agla question hamare samne again from the year 2010, and again the question is very very direct. Which one of the following statements in regard to excretion by human kidneys is correct? Human kidneys ke excretion ke regard mein kaun sa correct statement diya hua hai yahan par? Descending loop of Henle is impermeable to water. क्या वो इम्पर्मेबल होता है वाटर के? डिसेंडिंग लूप. डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूबुल इज इनकेपेबल ऑफ अब्सॉर्बिंग बाइकार्बोनेट आयंस. नियरली 99% ऑफ ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट इज रीअब्सॉर्ब्ड बाय द रीनल ट्यूबुल्स. या फिर असेंडिंग लिंब ऑफ लूप ऑफ हेनले इज इम्पर्मेबल टू इलेक्ट्रोलाइट्स. यू हैव टू सिलेक्ट द करेक्ट स्टेटमेंट. सही स्टेटमेंट आपको सिलेक्ट करना है, एंड बहुत ही डायरेक्ट स्टेटमेंट्स हैं. आपको देखते ही समझ आ जाना चाहिए क्या क्या गलत लिखा है यहाँ पर, क्या क्या सही लिखा है. एंड अकॉर्डिंग टू अवर NCERT ही ये क्वेश्चन है, बिल्कुल सीधा एज इट इज क्वेश्चन. कोई भी इसमें ट्विस्टिंग टर्निंग नहीं है, एंड दैट्स वाई यू हैव टू आंसर दिस क्वेश्चन करेक्टली एक्यूरेटली. लेट मी सी हु ऑल हैव आंसर दिस क्वेश्चन करेक्टली टिल नाउ. Yes, absolutely, bilkul sahi. As I can see here, that yes, definitely true. As we can see here, ki jab baat ho rahi hai correct statement ki. Okay, so correct statement kya hai isme se? We all know that reabsorption, nearly 99% of glomerular filtrate jo hai wo reabsorbed ho jata hai kisse? Renal tubules ke through. And that's why C has to be the right answer here. C hi hamara correct statement hona chahiye, kyunki we all know ki jitna bhi hamara फिल्ट्रेट होता है उसमें से 99% वाटर हम फिर से रीअब्सॉर्ब कर लेते हैं. सो दैट्स व्हाई सी इज एब्सोल्युटली करेक्ट हियर. सो दिस इज व्हाट वी हैड टू डू फ्रॉम द चैप्टर elimination of excretory products and their elimination. We have completed here the previous year questions from this particular chapter, and now we will be meeting in the next class with a new chapter. Till then you all have to stay tuned, stay safe, and please revision karte raho. Jo bhi doubt aa raha hai that you can ask me. If you want to reach out to me, then you can definitely explore the Keel app. There you will find a lots of amazing options and unlimited benefits at a very affordable price. So see you in the next class. Tab tak ke liye goodbye and take care.